हेलो गाइस, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। तो मैंने आज अरबी की सब्ज़ी बनाई थी, तो उसकी रेसिपी आपके साथ भी शेयर करूंगी। तो चलिए, ये मैंने अरबी ली है, इन्हें बॉईल होने के लिए साइड में रख दिया है। जब तक वो बॉईल हो रही है तब तक मैंने प्याज, अदरक, लहसुन, मिर्ची, धनिया और टमाटर लिया था। तो टमाटरों को मैं अच्छे से छोटे छोटे पीसों में कट कर लूँगी। ठीक है, कट करने के बाद फिर मैं धनिया को भी साइड में कट करके रख लूँगी। फिर उसके बाद अदरक, लहसुन, मिर्ची, इसका मैं पेस्ट बना लूँगी। पेस्ट बना के साइड में रख लूँगी। और जो मैंने प्याज ली थी उसका भी पेस्ट बना के साइड में रख लूँगी। रखने के बाद फिर मैंने कुछ बेसिक मसाले लिए थे घर के, जैसे मैंने मिर्ची पाउडर लिया था, धनिया लिया था, अजवाइन ली थी, हल्दी ली थी, गरम मसाला, नमक और काली मिर्च का पेस्ट भी लिया था। ठीक है, ये सारा मैंने तैयार करके रख लिया। देखिए, अरबी उबली हुई रखी है, अदरक में लहसुन और मिर्ची का पेस्ट, प्याज, धनिया, टमाटर और बेसिक मसाले। अब चलिए बनाते हैं सब्जी। तो मैंने कढ़ाई ली थी, कढ़ाई में मैंने तेल डाला था। तेल जैसे हो गया था उसके बाद मैंने उसमें अजवाइन डाली थी। वैसे ज़्यादातर अरबी हम जब बनाते हैं तो अजवाइन ही डाली जाती है। ठीक है, किसी को नुकसान ना हो इसलिए अजवाइन डाली जाती है। फिर मैंने अदरक, लहसुन, मिर्ची का पेस्ट डाल के उसे अच्छे से 5 मिनट तक सौटे कर लिया था। फिर मैंने प्याज डाली थी, प्याज को भी अच्छे से मैं सौटे कर लूँगी। सौटे करने के बाद जो मैंने बेसिक मसाले जो आपको बताए थे वो सब इसमें मैं डाल लूँगी। अभी पानी नहीं डालूँगी, अभी ऐसे ही इन्हें फ्राई करूँगी अच्छे से। फिर फ्राई होने के बाद फिर मैंने इसमें 1 से 2 चम्मच पानी डाला था, ज़्यादा नहीं, बस थोड़ा ही डालना है। पानी डालने के बाद जो टमाटर मैंने कट किया था वो भी डाल लूँगी। आप चाहें तो डाल सकते हैं, नहीं तो हटा भी सकते हैं टमाटर, ये ऑप्शन में है। ठीक है, अच्छे से फ्राई होने के बाद इन्हें अच्छे से फ्राई करूँगी, क्योंकि देखिए मसाला और तेल अलग अलग हो जाएगा। तो दिख रहा ही होगा कि मसाला अलग हो गया। फिर जो मैंने अरबी बॉईल करी थी वो छील के साइड में रख ली थी। तो देखिए, अरबी भी डाल दी है। अभी मेरी सब्ज़ी बन के रेडी है। अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगती है तो लाइक, शेयर, कमेंट और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और कमेंट में बताइएगा मेरी अरबी की सब्ज़ी आपको कैसी लगी। तो आप बना के एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। और इसे पूड़ी, सब्जी, पूड़ी, रोटी किसी के साथ भी